वो उतना पावर जनरेट नहीं कर पा रहा था, तो एज अ रिजल्ट उसका बैट फेस तो है ही, आप बराबर बोल रहे हो, तो यहां से उसका पहला देखो ना, उसके लिए तो हेलीकॉप्टर मार शॉट मार पाता था, उसका बैट स्विंग ऐसे आता था, उसका क्या हो गया वहां से आने लग गया, तो लाइक हशी मामला टाइप सॉर्ट ऑफ आने लग गया, तो वहां से आएगा तो आप करके देखिए विदाउट अ बैट ऑल्सो आपका बॉटम हैंड वो लाइक प्ले आएगा नहीं, क्योंकि आपका हिप क्लियर ही नहीं हो रहा है, तो आपका वो टॉप हैंड से ही आएगा, उसके लिए वो पावर जनरेट नहीं कर पा रहा था। और अगर आप नोटिस करोगे तो इनिशियली वो वाइड लॉन्ग ऑन पे उसका काफी सिक्सेस था, इवन द फेमस नुवन कुलसेकरा वर्ल्ड कप फाइनल, उसका ज्यादा आप मिड विकेट और काफी स्क्वायर होने लग गया उसके लॉन्ग ऑन। एंड मैंने कभी हिंदी में कभी ये नहीं किया, तो होपफुली मेरा हिंदी समझेगा लोग को, मैं बहुत घाटकोपर वाला हिंदी बहुत बात करता हूँ, तो बॉम्बे वाला है, बिकॉज मुझे एक स्टेज मैंने बोला जब धोनी ने छक्का मारा, मैं बोला अरे यार नहीं है तो छक्का है या छक्का है मुझे पता नहीं, तो हेलो भरत सर, वेलकम टू द लाइफस्टाइल पायरेट पॉडकास्ट। So Lifestyle Pirate is it's just an podcast where we'll be seeking your interest and opinion related to the lifestyle and some of the topics that will be related to your lifestyle that you have been living through and your journey. Okay. So this has been so the very fond thing your fond thing is your hair. So that is why I approach you. So tell us about your hair because it's unique to maintain within these two continent or two countries. So tell us about your love affair with your hairs. Oh, it's a very long love affair. It's more than so I've had long hair for more than half my life now. So it when did I start growing it? Like really growing it? I think in 2001 is when I really started growing it. So that's like yeah, exactly. We are approaching the. We are in July almost, so that'll be 20 years of long hair for me. So, yeah, it's been a long time. But, yeah, I mean, I used to have a thing for growing my hair even when I was in school. But, like, you know, I did my schooling in Ghatkopar in Bombay. And in India, as you know, it's not cool for boys to have long hair, at least in most schools. So, at least back then in the 90s when I grew up. So, I was never allowed to grow my hair. Like, you know, I would try to push it. Like, you know, I would always like reach that 1970s Rajesh Khanna hair length, like just over my ears. And then I would get into trouble at school and I would be asked to cut it. So I always had that, I don't know why, I just had the thing for growing my hair. And then, in 2001, I passed out of school, I guess. And it really, I remember watching, even though it became like a part of me and like, you know, there was heavy metal and I was in a band and all that, but it started before that. I'll tell you the first time I really thought that maybe I should try it, you know, after school was when I've always been an Italy fan, like, you know, in football. And if you remember back then, the Italians, a lot of them, the Maldinis and the Nestas and all of them used to have like, even Cannavaro used to have. Yeah, I don't know. So I just randomly, you know, it's one of those things. I just started growing my hair and it grew and it grew and it grew and it grew. And yeah, I never turned back. So, and most importantly, my now wife was okay with marrying me 8 years ago with the long hair. And also before that as well, like she's never seen me without long hair. So, which means that it's a good thing that I stick to it. In terms of taking care of it, like you said, it is, it does kind of take over your life in many ways, but I'm used to it. So your week is planned according to hair wash days. And even not just, yeah, right. And it's not just when you're at home, even when you're touring or you're traveling, you always have to carry your hair dryer, which is like, I mean, you can't trust the chota sa jo hotel mein ya Airbnb mein hota hai. You cannot trust. So you have to carry your hair dryer. And you have to plan your days in such a way. It can become difficult when you're touring, like, you know, when you're on the road for 4 months, it's difficult, but you still have to stay disciplined. And in a way, it kind of adds that extra element of discipline. Like, you know, even if you have a long night
and it's hair wash day the next day, you will make sure that, you know, you wake up on time and do it. And yeah, it's just one of those things. And of course, I've learned about hair care over the years, how better to take care of my hair. You always, like with everything else in life, you're always learning about it. So yeah, I mean, it's, but whenever people ask me about, like, you know, what they should do to, you know, maintain their hair, I just tell them, like, yeah, treat it special. Like, yeah, treat it the way you would treat a pet that you bring home. Like, you know, it becomes part of your family, it becomes part of your life, right? So if you want to grow hair, especially as a man, trust me, it's definitely more challenging. It's, you just have to do it. You just have to make it a part of your life and be special. Like, I mean, there are lots of little intricate tips and techniques I can tell you that I use, which might not be for public consumption, but it's all about, like, you know, I even talk to my hair. You, like, you know, you, they say you'd speak to plants, right? When you water them, it's the same logic I use. So yeah, I mean, if you get me started on hair, we can be here all day long. So that's pretty much just the history of my hair and how much I take care of it. I wish I could grow my hair, because it's most of them, I mean, all of them are thin. Pura hair is thin, so how to grow it? So it is some of a jealousy seeing you, Dhoni bhai, and most of them, like now, Ishant and then Rahul Chahar doing it. So I get sometimes jealous ki yaar bahut patle hai, to it is it. So any challenges matlab, do you face any challenges while styling it or maybe getting into shape in salons and everything? Yaar barabar nahi kaata isne, yaar maza nahi aaya, kya kar diya? Nahi, itna main, like, jitna main baat karta hu uske bare mein utna main obsess nahi karta hu. Like, luckily mera baal bahut straight hai, to mujhe kuch wo kuch style will karna nahi padta. Main gel will kabhi kuch lagata nahi hu, kuch alag se kuch nahi. Like, I'm dead against foreign, like, you know, ye dalna, wo dalna. So main salon jata hu once in a year or kabhi kabhi once in 2 years. So trim to karna padta hai, wo to hai, like, you know, wo to aap sab koi bolenge aapko. But if we just let it grow, utna healthy nahi rehta. To beech beech mein usko aapko ek saal mein ek bar ya ded saal mein ek bar aapko thoda bahut to trim karna padta hai. तो लेकिन ऐसे कुछ initially मुझे याद है, तो बचपन में मैं भी normal salon जाता था, जो हम सब जाते हैं, मेरे घर के पास था, जो 15 रुपया में बाल काट के देता था. तो वो मेरा बेचारा, मैं एक जमाने में मुझे बहुत पसंद करता था, लेकिन जब से मैंने बाल बढ़ाने लगा, उसका एक कस्टमर चला गया, तो वो थोड़ा उदास हो गया. तो पहली बार जब, लाइक यू नो, मैंने बाल बढ़ाना शुरू किया, एंड देन द फर्स्ट टाइम आई वांटेड टू गो एंड गेट इट कट, गेट इट ट्रिम, तो मैं तो उसी के पास गया. तो उसने ऐसे कभी बाल देखा नहीं था क्या करना है, तो उसने मुझे ऐसे चोटी पकड़ा और एक वन गो में उसने ऐसे काट दिया. तो बहुत आग से बहुत आंसू आया, क्योंकि मेरा, मैंने उसको नाम दिया था बदक कट. तो बदक जिसे लग रहा था मैं काफी दिन के लिए. तो उसके बाद मुझे पता चला कि नहीं, अगर कुछ करना है तो एटलीस्ट ऐसे एक सलून में जाना पड़ेगा जिसमें उनको पता है कि लंबे बाल के साथ क्या करना है. तो ऐसे कुछ चैलेंजेस, लाइक, बाल के देखभाल में तो ऐसा कुछ नहीं है. इंडिया में यही है कि आप थोड़ा स्टैंड आउट होते हो तो लोग स्टेयर करेंगे, और वो भी इम्पोर्टेंट है. बहुत सारे लोग फैशन के लिए बाल बढ़ाते हैं या अलग दिखने के लिए बाल बढ़ाते हैं. मैंने ऐसे कुछ नहीं किया. मुझे जो आईने में दिखता है मुझे पसंद है, इसीलिए मैंने किया. और लेकिन तो मुझे ऐसा, इवन जब भी लोग मेरे बाल के बारे में बात करते हैं, मुझे तो हंसी आता है कि मुझे ऐसा कुछ अलग नहीं लगता है कि मैं अलग हूँ या मैं स्टाइल बाय हूँ या स्टाइल के लिए करता हूँ. ऐसे कुछ नहीं है. मुझे पसंद है, मैं करता हूँ. इसमें कुछ और कुछ नहीं, दुनिया के लिए नहीं करता हूँ. तो अजीब लगता है. तो आपको like you'll have to get used to the fact that people will stare at you at all, a lot. इंडिया में ज्यादा, इधर तो होता है कभी कभी, बट ज्यादा करके इंडिया में लोग अचानक देखेंगे ऐसे कि क्या हो गया इसको. बहुत लोग पूछते भी थे कि क्या हो गया, आपने ऐसे क्यों बाल बढ़ा दिया. मेरे मैं साउथ इंडियन फैमिली से हूँ, तो मेरे मदर के फ्रेंड्स थे, उनको लगता था कि मुझे कुछ हो गया है. तो वो हमेशा आके बोलते थे मेरे मदर को कि आप फिक्र मत करो, ये अच्छा लड़का है, ये सुधर जाएगा. और फिर मेरी मदर को समझ में नहीं आता था कि किस चीज से ये सुधरेगा. तो इंडिया में ऐसा वो एक लाइक यू नो, वो इसीलिए जब भी मैंने वो MS धोनी बुक लिखा, तो हमारा भी उसका और मेरा भी, हाँ फर्स्ट चैप्टर हेयर रेजिंग टेल वाला जो चैप्टर,
एग्जैक्टली उसी इसी कारण मैंने लिखा, बिकॉज हमारा भी कनेक्शन था बाल को लेके. वो हमेशा मेरा बाल के पीछे पड़ा रहता था कि बाल काटो जो जो मैंने किताब में लिखा है. लेकिन वो भी मैं लिखना चाहता था कि कैसे इंडिया में ऐसे लाइक छापा मार देते हैं, अगर आप थोड़ा अलग हो, अलग दिखते हो या अलग काम करते हो तो आपको ऐसा लोग अलग ही समझते हैं, अनकन्वेंशनल समझते हैं. आप ऐसा समझते हैं कि आप में कुछ तो गलत है, समथिंग रॉन्ग विथ यू. बट वो कैसा नहीं है वो बताने के लिए वो मैंने काफी कुछ मेंशन किया बुक में. तो यहाँ के सैलून में और ऑस्ट्रेलिया की कुछ डिफरेंस है या फिर दे ऑल आर सेम लाइक? नहीं यार, ऑनेस्टली स्पीकिंग हमारे यहाँ पे भी जो इंडिया में भी जो आजकल जो सलून है वो सब एज गुड एज, आई मीन नॉट जस्ट सलून यार, कुछ भी जो इंडिया में दुकान है, जो भी है, जो इंडिया में आपको मिलता है वो दुनिया में जो सब मिलता है वो इंडिया में भी मिलता है यार. ऐसे कुछ इतना नहीं, आई एम कुछ ये नॉट नहीं है. कंपेयरिंग कि कौन सा गुड है कौन सा बैड, आई एम जस्ट लाइक नहीं, इनफॉर्म कि समझ गया मैं. एक फर्क है, एक फर्क है यहाँ के काफी काफी सलून. आई डोंट नो, मैं इंडिया में वो इतना बड़े बड़े पॉश सलून में सब नहीं गया हूँ, बहुत सारे पॉश, बट यहाँ पे काफी सलून में आपको वाइन और बियर भी मिलता है, लाइक नॉट खरीदने के लिए. अगर आप एक दो बार गए और आपका लंबा टाइम है, अगर आप कुछ स्टाइलिंग कर रहे हो 1-2-3 घंटे के लिए हो तो वो मिलता है. तो वो पहली बार मुझे थोड़ा किसी ने आके मुझे पूछा कि आपको व्हाइट चाहिए या रेड चाहिए, मैं थोड़ा ऐसा एक सेकेंड के अच्छा लिए हो गया बाद में. मैं लेकिन पहले बार मैंने कॉफी मंगाया, मतलब कॉफी लिया, बाद में मुझे गलत लगा. मैंने सोचा कि अभी से मैं कभी शर्माऊंगा नहीं, और उसके बाद मैंने कभी कॉफी नहीं पिया वहां पे. तो वो एक फर्क होता है. या हाँ नहीं यार, ऐसा कुछ और कुछ इतना बड़ा बड़ा फर्क मुझे तो नहीं लगता है ऐसा कुछ है. उनका प्रोडक्ट्स में भी एक्चुअली नहीं यार, जो इंडिया में मिलता है वो सभी है, सब कुछ मिलता है. अभी लाइफस्टाइल की बात हो ही रही तो लाइक यू आर ऑलवेज फॉन्ड ऑफ सेकंड इनिंग्स, सो यू कैन ऑफकोर्स. एलेबोरेट. हाँ नहीं, मतलब हाँ, जिंदगी में सब गलती करते हैं यार बहुत, स्पेशली आप जब भी आपके टीनेजर्स में हो, अर्ली 20s में हो, आप इतना जानते नहीं हो दुनिया के बारे में, और ऐसा काफी बार होता है कि आपके लिए इनफ सपोर्ट नहीं होता है तो आप गलती करते हो जो भी है. अगर आप यू पिक अप बैड हैबिट्स, और जो इंडिया में बैड हैबिट्स बोलते हैं तो दारू हो गया या ड्रग्स हो गया या जो भी है, और बहुत लोग के साथ होता है. लेकिन वो नॉट जस्ट बिग सिटीज में, स्मॉल सिटीज में भी होता है, और स्पेशली इंडिया जैसा देश में ऐसा है कि बहुत कम लोग को फिर एक सेकेंड चांस दिया जाता है. वो उनको एक ये कर, लाइक वो सोसाइटी से उनको ये कर देते हैं, या पेरेंट्स भी काफी बार ये कभी वो लोग रूट्स में जाके समझ में ट्राई नहीं करते हैं कि क्यों कोई ऐसा करता है. कोई भी उम्र में, लेकिन वो अगर कोई एक्सेस में कुछ भी कर रहा है, दारू भी पी रहा है या कुछ भी कर रहा है, न सिर्फ इट्स नॉट जस्ट अबाउट नशा, इट्स अबाउट एनीथिंग, कुछ भी गलत, पैसा बहुत खर्च कर रहा है, व्हाटएवर, तो लोग सिर्फ वो प्रॉब्लम देखते हैं, कभी उसका रूट क्यों वो आदमी या औरत वो कर रही है वो कभी देखते नहीं है. तो सब लोग मेरे ख्याल से सब लोग डिजर्व करते हैं, अनलेस आपने दूसरे को कुछ हार्म किया है. Then it's subjective. Then I don't know. आपने किसी को जाके मारा या किसी को जाके किसी और का लाइफ आपने इम्पैक्ट किया नेगेटिवली, फिर आई थिंक इट डिपेंड्स ऑन द विक्टिम, जिसको आपने पनिश किया, जिसकी वजह से आप यू नो द विक्टिम देन डिसाइड्स योर फेट. मेरा मेरा ऐसा मानना है, लाइक अगर उसको फॉरगिव करना है आपको तो इट्स अप टू देम, बट अगर आपने खुद के लाइफ में बहुत गलती किया है और लाइक यू नो बहुत यू गॉन द रॉन्ग वे, आई थिंक सब लोग डिजर्व करते हैं यार एक सेकेंड चांस. ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि एक गेम ऑफ क्रिकेट जैसे तो नहीं है ना, हम बैट सब बैट्समैन नहीं है, हम सब बॉलर है मेरे ख्याल से लाइफ में. तो आप एक गलत ओवर भी डालोगे तो दूसरा बॉल तो मिलता है ना आपको डालने के लिए, बाउंड्री फुल टॉस डाल दिया आपने, किसी ने आपको चक्का मार दिया तो अगला बॉल तो आप डाल सकते हो. तो क्रिकेट बैटिंग जैसा नहीं है कि एक गलती के आउट हो गया खत्म, ऐसा नहीं होना चाहिए. बट क्रिकेट में भी आप ओरिजिनली क्रिकेट में टेस्ट क्रिकेट है, सेकेंड इनिंग्स तो होता ही है, तो वैसे आप जैसे बोल रहे हो तो सब लोग डिजर्व करता है एक सेकेंड इनिंग. तो मैं बहुत फॉर्चुनेट हूँ कि मैंने काफी लाइफ में आई वुडन्ट से गलती किया, लेकिन ऑफ कोर्स थोड़ा स्ट्रे हो गया था मैं, थोड़ा ऑफ ट्रैक हो गया था. लकीली वो यंग लाइफ में अराउंड बिटवीन, मैं कभी जो भी 19 साल का था, 19 भी नहीं इनफैक्ट 18 से 22 साल, जो बहुत क्रूशियल स्टेज होता है जब आप इंडिया में, स्पेशली इंडिया में, यहाँ पे यहाँ जो फ्रीडम मिलता है लोग को यंग एज से वो अलग है. इंडिया में काफी बार आप जब भी स्कूल से बाहर निकलते हो 16-17 साल के हो,
तभी आपको बहुत एक्सपोजर मिलता है। स्पेशली आप अगर हमारे जैसे मिडिल क्लास फैमिली से आते हो तो हम तभी बाहर निकलते हैं, तो बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप somehow आप ग्राउंडेड रहे, बट चांसेस है कि आप स्लिप हो सकते हो। आपका कंपनी जैसा है या आपको क्या पसंद है, राइट? लाइक आपको बाहर जाना पसंद है तो बाहर जाना पसंद है, लाइक तो टिल द टाइम आप वो किसी के somehow कंट्रोल में रखे तो आपके लिए अच्छा है। बट अगर ऐसा हो गया कि आप नहीं रख सके, आप थोड़ा ऑफ ट्रैक चले गए मेरे जैसे, बट आपको होपफुली एक सेकेंड चांस मिलना चाहिए। सब लोग डिजर्व करते हैं। मैं बहुत थैंकफुल हूँ, लाइक यू नो मेरा मैं लकी था, जो भी है मुझे मिला सेकेंड चांस। एंड बट द इम्पोर्टेंट चीज ये भी है प्रणव भाई कि जब सेकेंड चांस मिले मेक द मोस्ट ऑफ इट। ऐसे बहुत सारा चांसेस नहीं मिलता लाइफ में किसी को, तो मैं जब भी लाइक खुद के लाइफ से थोड़ा नाखुश था वो टाइम पे, तभी मैं सिर्फ एक ही चीज के लिए मांगता था कि मुझे एक बार कैसे तो एक सेकेंड चांस मिले और एक बार बैटिंग मिले मुझे, जैसे हम बोलते हैं गली क्रिकेट में। वो मिला और होपफुली मुझे ऐसा लगता है कि मैंने ठीक ठाक उस सेकेंड इनिंग्स का फायदा उठाया। तो चलो देखते हैं और कितना दिन चलता है। ये चेन्नई से चालू हुई सेकंड इनिंग्स। एकदम चेन्नई से चालू हुई। मैं एशियन कॉलेज ऑफ जर्नलिज्म है, तो ये बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि जर्नलिज्म में मैं कैसे आया, और बहुत लोग मुझे ये भी बोलते हैं मुझे आप जैसा जर्नलिज्म में आना है। तो मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ आप आओ जर्नलिज्म में आना, तो मेरे जैसे प्लीज आओ मत। मैं किसी को विश नहीं करूंगा वो, लेकिन मेरा हुआ बिकॉज थोड़ा मैं कुछ कर नहीं रहा था ठीक ठाक लाइफ में वो टाइम पे। पढ़ाई विड़ाई तो किया बट लेकिन कुछ आई वॉज नॉट इन अ गुड प्लेस, तो एक दो बार थोड़ा एक्सट्रीम केस भी हो गया मेरे साथ। तो और माँ बाप को लाइक यू नो मेरे माँ बाप बहुत लाइक अच्छे लोग हैं, लेकिन अच्छे लोग, मेरे पिताजी तो गुजर गए, बट उन वो लोग काफी इग्नोरेंट थे ये मामले में, उनको पता नहीं था। तो वो भी ऐसे कुछ उनको पता था कुछ ठीक नहीं है, जैसे सब माँ बाप को पता रहता है, लेकिन एग्जैक्टली क्या है वो पिन पॉइंट नहीं कर पाए। आई एम वेरी ग्लैड कि बिफोर वो पिन पॉइंट कर पाए और पता चला मैं खुद सुधर गया इन सम वेज। आई डोंट नो उसको सुधरना बोलते हैं, लेकिन मैं रियलाइज किया कि मेरा क्या लिमिट है, मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या नहीं करना चाहिए, और मुझे लाइफ में कुछ अचीव करना है, कुछ तो करना है। और तो हाँ, तो किसी ने सजेस्ट किया कि इतना क्रिकेट इतना इम्पोर्टेंट है आपके बेटे के लाइफ में, और वो जो था क्रिकेट ने मुझे जिंदा रखा बहुत, मैं वो तो बोलूंगा हमेशा। तो इतना कुछ जानता है, इतना कुछ है, आप लिख भी पाता है, क्रिएटिव है, तो क्यों नहीं आप जर्नलिज्म ट्राई करें। तो मैंने ऐसे, मुझे बॉम्बे से निकलना था, मुझे लगा कि अगर मैं और एक साल यहाँ रहा तो पता नहीं, मैं और एक साल रहता था बॉम्बे में वो टाइम पे, यार चांसेस था कि मैं आज यहाँ नहीं रहता, नॉट यहाँ इन द सेंस एडिलेड में नहीं रहता, शायद मैं दुनिया में नहीं होता, इस एटलीस्ट ये हालत में नहीं होता। तो अच्छा हुआ कि वो हुआ, तो मैं चेन्नई गया और 10 महीने का कोर्स था, उसमें थोड़ा बहुत जर्नलिज्म के बारे में सीखा, बट जर्नलिज्म से ज्यादा मैंने खुद के बारे में बहुत सीखा। और मोस्ट इम्पोर्टेंटली, जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, अभी जो मेरी वाइफ है उसको मिला, मीट किया, तो चलो हो गया, उसको 14 साल हो गया अभी, तो सब अच्छा हो गया। उसके बाद लाइक हाँ टर्न होने लगा इन यू कैन से मेरा लाइफ। So, does she got intimidated by your hairs or does she got attracted to your hairs? यहाँ बैठ के अगर मैं बोलूंगा कि वो अट्रैक्ट हुई तो मुझे वो झूठ होगा। मुझे नहीं लगता इस कौन अट्रैक्ट हो सकता है। नहीं, आई डोंट थिंक, बट इट वाज फनी, इट्स अ गुड क्वेश्चन यू आस्क, बिकॉज़ जैसे जर्नलिज्म स्कूल में जैसे लोग आते हैं, सब वो सोच के आते हैं कि लाइक यू नो बहुत लोग में होता है कि मैं दुनिया बदलूंगा बदलूंगी, लाइक जर्नलिज्म ये ऐसा चीज है, लाइक यू नो, तो एक एक तरीके के लोग आते हैं। इन अ वे हम जनरलाइज नहीं करना चाहिए, एटलीस्ट एसीजे में मैं जब भी गया सब हाउ डू आई पुट इट, अच्छे लोग आए, लेकिन नो लाइक प्रॉपर लोग, अलग अलग तरीके के लोग थे, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री से आए, थोड़े विदेश से भी आए, लेकिन मेनली कोई सॉर्ट ऑफ मेरे जैसा नहीं था, लाइक यू नो। और मुझे अच्छी तरह से याद है कि तभी मैं गले में बहुत वो, मैं कभी मेटल वेटल नहीं पहना, वो चेन भी नहीं पहना, बट वो बहुत सारा थ्रेड वेड बीड्स और वो सब बहुत कुछ पहनता था मैं। तो मैं जब भी गया तो एक जो पहला वो होता है ना कॉलेज का, जब 10 दिन हो गया और सब एक पार्टी करना है, वैसा ऐसा कुछ तो था, सब बहुत लोग थे। तो मुझे थोड़े लड़कों ने बोला कि यार तुझे पता है क्या, तेरे से लोग बहुत, उनको लगता है कि तू बॉम्बे से भी है, तुझे कुछ तो थोड़ा गुंडा टाइप लगता है ऐसा। तो मुझे तो बहुत हंसी आया, बिकॉज आप अगर मुझे जानने लोगे कि मैं अगर करना भी चाहता हूँ गुंडागर्दी, मैं नहीं कर सकता हूँ अनफॉर्चुनेटली। तो मैं थोड़ा ज्यादा ही सॉफ्ट हूँ वैसे। तो मुझे तो बहुत हंसी आया जब ये वो लोग बोले कि
मुझे देख के लोगों को डर लगता है, मुझे थोड़ा खुशी हुआ कि फाइनली मुझे देख के किसी को डर हो रहा है, लेकिन नहीं नहीं यार ऐसे कुछ नहीं है, तो हमारा जर्नी अलग ही रहा है। लेकिन हाँ वो अगेन गोइंग बैक टू मैंने जो बोला इंडिया में, वो होता तो है कि क्यों, लेकिन वो क्या है ऐसे एक फीलिंग होता है, अभी चेंज हो रहा है ऑफ कोर्स, बट एटलीस्ट 20 साल पहले ऐसे फीलिंग था कि 20 साल में 15 साल पहले कि नॉर्मल ऐसा जरूरी क्या है, जरूरी क्या है कि आपको अलग रहना है, लाइक वो लोग, बट लोग नहीं समझते थे कि मैं और मेरे जैसे लोग जो भी है हम अलग नहीं बन रहे, हम वी आर जस्ट कंफर्टेबल इन आर ओन स्किन, हाँ वी आर जस्ट बीइंग आर सेल्व्स, लाइक वो लेकिन अलग माना जाता है इंडिया में काफी बार, सिर्फ इंडिया में नहीं काफी जगह में बट स्पेशली इंडिया में। तो ऐसे कुछ ना डर अट्रैक्शन, तो मैं होप करूंगा कि हाँ इन माई हेड मैं तो आप बोलना चाहता हूँ कि हाँ ऑफ कोर्स अट्रैक्ट हुई है, देखो कौन अट्रैक्ट नहीं होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ हुआ। मैं मतलब मे भी कुछ तो अंदर उसने देखा रहेगा मेरा दिल साफ है, कुछ तो होगा यार मुझे पता नहीं, उसको ही पूछना पड़ेगा। So after that, after Chennai, you got 3-4 offer letters and you landed in Indian Express, right? So ऑफ उसके बाद कोर्स, कैसा तो रहा, मतलब I mean being a journalist, your first match and then how did you, मतलब एक होता है ना एक्साइटमेंट कि यार हम लोगों के लिए तो सचिन को देख लिया, या सचिन, आई एम फैसिनेटेड बाय सचिन, सो लाइक यू बीइंग विद लारा फैन, आप पोस्टर भी लेके गए थे, सो उस टाइम पे मिलते तो वी वर लाइक अपोजिट टीम्स, तो मजा आता ऑफ होगा। कोर्स, या इनफैक्ट या आई मीन इंडियन एक्सप्रेस ने पूरा मेरा लाइफ चेंज हो गया। मैंने ऐसे तुक्का पे वो जॉब ऑफर लिया, मैं बहुत क्लियर था जब ये लोग कैंपस इंटरव्यू में आए कि मैंने बोला कि देखो मुझे बॉम्बे जाना है, बॉम्बे में मुझे नौकरी चाहिए, मुझे क्रिकेट के अलावा और कुछ पता नहीं। देख उधर ACJ में जो लोग आते हैं लाइक वो बहुत कुछ जानते थे यार, लाइक पॉलिटिक्स के बारे में, इसके बारे में, उसके बारे में, कार्ल मार्क्स कौन है, कार्ल मार्क्स ने ये किया और वो किया और ये चॉम्स्की, ये नॉम्स्की, बहुत सारे ऐसे नाम लेते हैं, मैं तो कुछ नहीं जानता था यार। इनफैक्ट उधर एक मुझे याद है एक उन्होंने मूवी क्लब करके किया था, थोड़े हम मेरे दोस्त लोग ने, और तो मुझे लगा कि यार मूवी क्लब चलो, मैं तो इतना मूवी में इंटरेस्ट नहीं है, चलो कुछ इंटरेस्टिंग होगा हम जाके देखते हैं। मैं उधर गया, वो सब फॉरेन लैंग्वेज मूवी चला रहे हैं और फिर ब्लैक एंड व्हाइट मूवी दिखा रहे हैं और फिर बाद में पोस्ट मूवी डिस्कशन होता, कोई बोलता है कि आई लव द वे ही यूज रेड इन दिस मूवी, और मैं उधर बैठ के सोच रहा हूँ कि यार मैंने तो ब्लैक एंड व्हाइट मूवी देखा, इनको कलर कहाँ से दिखा। तो ऐसा ऐसा माहौल में मैं काफी, मुझे सिर्फ क्रिकेट पता था और म्यूजिक के बारे में, मेटल म्यूजिक के बारे में पता था, और कुछ मुझे जिंदगी में ऐसा कुछ खास पता नहीं था, तो वो बहुत मैं क्लियर था उसके बारे में। तो हाँ जॉब ऑफर तो मिला सब जगह से, बट हिंदू ने बोला कि वो चेन्नई में मुझे रखना चाहते थे और हिंदुस्तान टाइम्स आई थिंक चाहते थे कि मैं दिल्ली जाऊँ, तो वो तो मेरा नहीं, वाजंट गोना वर्क आउट। टाइम्स ऑफ इंडिया वॉज बॉम्बे, बट मुझे जस्ट समथिंग उन्नी राजन शंकर जो अभी डेप्यूटी एडिटर है इंडियन एक्सप्रेस की, उनके बारे में कुछ तो मेरा हमारा कनेक्शन हुआ, तो मैंने इंडियन एक्सप्रेस चूज किया। और फिर संदीप द्विवेदी जी से महान बॉस मुझे मिले और बहुत अच्छा, और काफी जल्दी जल्दी मुझे सब कुछ होने लगा इन सम वेज, लाइक प्रोग्रेस होने लगा आप कह सकते हो। इनिशियली ऑफ कोर्स जैसे हर जर्नलिस्ट को करना भी चाहिए, मैंने बहुत सारे स्पोर्ट्स कवर किए, लाइक बास्केटबॉल, चेस, चेस मेरा फर्स्ट असाइनमेंट था, मैं चेस के बारे में कुछ जान मतलब खेलना पता था लेकिन उसके बारे में कैसे लिखना है मुझे नहीं पता, तो मेरा फर्स्ट असाइनमेंट था। चेस हो गया, बास्केटबॉल हो गया, मैंने बहुत सारा लोकल फुटबॉल किया, लोकल मतलब आई लीग लेवल तो किया है बट वो तो बाद में, पहले मैंने बहुत लोअर 5th डिवीजन, 6th डिवीजन, डिवीजन 4, वो सब बहुत किया है। उसमें अगर आप मुझे कोई पूछता है कि मैं जर्नलिस्ट बनना चाहता हूँ, तो मेरा एडवाइस हमेशा होगा आप वो लेवल ऑफ जर्नलिज्म करो शुरुआत में, तभी आप सीखते हो इंटरव्यू कैसे करना है, कैसे आप ऑब्जर्व करना है, क्या देखना है, वो सब बहुत सीखते हो। तो वो सब मैंने बहुत जल्दी सीखा, बट जनरली वो टाइम पे ऐसा था कि बहुत कम लोग को और जनरली एक एक हायरार्की था, एक प्रोग्रेस था, आप पहला आप लोकल क्रिकेट कवर करोगे, फिर क्लब, फिर स्टेट, और फिर स्टेट होगा आप 2-3 साल के बाद आप रणजी ट्रॉफी करोगे, फिर कभी चांस मिला तो इंटरनेशनल करोगे। तो आई डोंट नो, लाइक आई सेड मेरा लाइफ बहुत फास्ट फॉरवर्ड में गया है हमेशा, तो मैं विद इन आई थिंक मई में ज्वाइन हुआ 2008 में, और नवंबर में मैंने एक रणजी ट्रॉफी मैच कवर किया सूरत में, और उसके एक हफ्ते बाद मुझे बोला गया कि तुझे बैंगलोर जाना है, इंडिया और इंग्लैंड का सीरीज चल रहा था, वन डे मैच था ये, वो ही अनफॉर्चुनेटली जो बॉम्बे 26-11 टेरर अटैक,
करेक्ट, उसके जस्ट पहले, उसके 26-11, तो ये मैच हुआ होगा 20th November मेरे ख्याल से. तो मुझे याद है, तो मैं गया तो हाँ यार, मेरा लकीली मेरा ऐसा पर्सनैलिटी, मुझे किसी को ऐसा देख के ऐसा हो, ऐसा होता नहीं है, या मैं बहुत ऐसा ओवरऑड नहीं होता हूँ किसी, टिल द टाइम मुझे कोई किसी ने डांस करने नहीं बोला तभी मैं बहुत हिल जाता हूँ. बाकी सब चीज में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. आप गाना गाने बोलो, आप स्टेज में चढ़ो, हमेशा मेरा बचपन से वो कभी प्रॉब्लम नहीं था. तो मुझे वैसा नहीं था कि अरे यार मैं तो वनडे इंटरनेशनल. देखो मैं हमेशा मानता हूँ यार, हम जर्नलिस्ट है, हमें खेलना नहीं है. लाइक आई अंडरस्टैंड, मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ मेरा प्रोफेशन को, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वो मुझे, मुझे लोग आके पूछते हैं कि यार मेरा फर्स्ट टेस्ट मैच डेब्यू है आज, और लाइक यू नो, मैं नहीं मानता हूँ कि आप कवर करते हो तो आपका डेब्यू होता है. आप जब खेलते हो आपका डेब्यू होता है. बहुत मुश्किल काम है हमारा, एक लाइक यू नो स्पेशलिस्ट काम है हमारा, बट मुझे नहीं लगता है कि आपको इतना प्रेशर डालना चाहिए खुद पे कि आप. मैं तो वर्ल्ड कप फाइनल भी उसी तरह से कवर करता हूँ जिस तरीके से मैंने वो फिफ्थ डिवीजन फुटबॉल कवर किया था, वही सीरियसनेस से. तो मुझे मेरा वो कभी चेंज नहीं होता. तो हाँ, इट वाज लाइक फर्स्ट टाइम मैं बैंगलोर मुझे गया एज अ जर्नलिस्ट, लाइक यू नो वो सब मुझे ग्राउंड में गया वो. एंड स्पीकिंग ऑफ तेंदुलकर, मुझे याद है तेंदुलकर फर्स्ट हाफ ऑफ द सीरीज में इंजर्ड था, और जिस दिन मैं लैंड हुआ तो जनरली कैसे होता है इंडिया में जो भी होता था वनडे सीरीज, मैच के बीच में 3 दिन होगा, मैच खत्म होगा, ट्रैवल डे, प्रैक्टिस, फिर. तो मैं बिकॉज फॉर सम रीजन मैं एक दिन जल्दी पहुंच गया, तो सचिन वहां एक दिन जल्दी प्रैक्टिस करने आया. ये सब इंटरनेट 2009 में भी इतना अच्छा नहीं था जैसा ऐसा, ट्विटर विटर नहीं था यार 2008 में, तो किसी को पता नहीं था वो वहां रहने वाला. तो मैं जस्ट चिन्नास्वामी स्टेडियम गया मेरा एक्रेडिटेशन कलेक्ट करने के लिए और जस्ट थोड़ा फील लेने के लिए, और वो मेरे सामने से चल के गया और नेट्स प्रैक्टिस कर रहा था. तो मैंने उसका देखा और उसका नेट्स थोड़ा देखा 20 मिनट के लिए, और मैंने एक पीस लिखा. तो एक्चुअली मेरा फर्स्ट इंटरनेशनल क्रिकेट पीस हैपेंड टू बी अबाउट हिम. एंड उसके बाद तो यार आई डोंट नो यार, प्रोग्रेस होते गया, व्हाटएवर, मैं कवर करते गया इंटरनेशनल क्रिकेट, और मैं बहुत फॉर्चुनेट था कि यू नो, मैं तो हमें हर चीज में मैं खुद को बहुत फॉर्चुनेट समझता हूँ कि सब होने लगा है. मेहनत तो बहुत होता है, बहुत ज्यादा मेहनत होता है एज अ जर्नलिस्ट. अभी भी मेहनत होता है, लेकिन वहाँ वो टाइम पे बहुत ज्यादा, असल हमेशा आपको लगता है ना मेरा टाइम और मुश्किल था. मैं नहीं बोलूंगा मुश्किल था, लेकिन जस्ट लॉजिकली आप सोचोगे तो हमारे पास हमें इंडियन एक्सप्रेस था और एक न्यूज लाइन करके भी एक सप्लीमेंट आता था. तो उसमें स्पोर्ट्स का फुल पेज होता था. एंड आई थिंक वो बून रहा है मेरे लिए, और शिवानी नायक और देवेंद्र पांडे और जो मेरे बहुत सारे बाकी कलीग्स जो इंडियन एक्सप्रेस के लिए काम किया है, उन्होंने बहुत सीखा है हमने वो पेज के लिए लिख ले, क्योंकि उसको भरना ही होता है, आपको कुछ ऑप्शन नहीं है, लोकल स्टोरी ढूंढ निकालना ही होता है. तो बहुत सारा काम ऐसा था, मैंने थिंक बैक बहुत लगता था, आपको छुट्टी नहीं मिलता है, आपको वीकेंड नहीं मिलता है, आपको न्यूज़पेपर में जब आप काम करते हो आप हर इवनिंग जो आप चाहते हो कि आपके पार्टनर के साथ स्पेंड करो आप नहीं कर सकते हैं. तो 10.5 साल जो मैं था न्यूज़पेपर में, तो वही टाइम पे आपको ऑफिस जाना पड़ता है ना. सो बाकी पूरा दुनिया आता है घर में, तो आप निकलते हो ऑफिस के लिए, तो वो सब बहुत अलग अलग चैलेंजेस होते हैं. लेकिन हाँ यार, वो सब होने लगा, व्हाटएवर, इंटरनेशनल टूर होने लगे और एक के बाद एक होने लगा, और देखो अभी हो गया, अभी यार देखते देखते 14 साल हो गया ऑलमोस्ट अभी. तो पहले इंटरनेशनल टूर ऑस्ट्रेलिया था, उसके बाद? नहीं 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 नहीं, पहला इंटरनेशनल टूर मेरा बांग्लादेश था 2010 में, जब भी मैनेजर वही टूर है, रवि शास्त्री वही बांग्लादेश में जब रवि शास्त्री बिकेम द मैनेजर एंड मनोज. नहीं नहीं, वो 2007 है, वो 2007, वो मेरे, मैं जर्नलिज्म में आने के पहले 2010 में आई डोंट नो आपको याद होगा कि पहला इंडिया श्रीलंका बांग्लादेश एक ट्राई सीरीज था, और फिर 2 टेस्ट मैच था जिसमें पहला टेस्ट मैच में धोनी नहीं खेला, तो सहवाग ने आके बोल दिया कि बांग्लादेश इज अ वेरी ऑर्डिनरी टीम, और फिर वो लोग बहुत भड़क गए थे. मुझे याद है हम चिटागोंग में थे, मैंने सब हमारे भारतीय जर्नलिस्ट को बोला यार खाना मत खाओ, पता नहीं ये लोग बहुत भड़के हैं हम पे. तो ऐसे उसने बोल दिया, और लंच टाइम में इंडिया 48 for 4 हो गया, तो वो सब आके हमारे यहाँ पे कूदने लग गया ना, हूज ऑर्डिनरी नाउ, हूज ऑर्डिनरी नाउ. मैं तो नहीं हूँ लग गया, बट एनीवे, तो नहीं, काफी अच्छा टूर था वो बांग्लादेश का, ज्यादा लंबा नहीं था, 1 महीने का था या 4 हफ्ते का था, बट उसके बाद बहुत सारा लंबा लंबा लाइक टूर लंबा होते हैं. अगले साल मुझे याद है मैं श्रीलंका गया 2011 वर्ल्ड कप में, मुझे बहुत अच्छा गिग मिला,
पूरा फोकस इंडिया पे था, मैं मजे कर रहा था श्रीलंका में तो दूसरा बी ग्रुप बी है जो भी था वो तो पाकिस्तान क्रिकेट कवर करने मुझे बहुत मिला, जो मुझे बहुत पसंद है, बहुत फैसिनेटिंग लोग है वो लोग, और बहुत वो अच्छा था। उसके 2 महीने बाद मैं वेस्ट इंडीज गया पहली बार 2011 में, तो जो मेरा, मैं बचपन से वेस्ट इंडीज फैन था तो मेरे लिए वो काफी लाइक यू नो वो ऑलमोस्ट मेरा डेस्टिनी में लिखा था कि मैं जाऊंगा उधर कुछ भी करके मैं जाऊंगा, बट यू नो वो मैनिफेस्टेड कितना क्या हो गया। मैनिफेस्टेड हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली, मैं 25 साल का, 25 साल में मैं जाऊंगा मैंने कभी सोचा नहीं था, बट चलो उसके बाद मैं 2 बार फिर से भी गया हूँ, लेकिन हाँ वो काफी अच्छा लगा। लेकिन वो इतना साल से बचपन से वेस्ट इंडीज कर रहा था, और सब लोग मेरे आजू बाजू में सबके लिए मैं माना जाता था एज वेस्ट इंडीज गाय, फैमिली में, स्कूल में, मैं अगर इंडिया वो लोग मैच जीतते तो मैं छाती फाड़ के बाहर जाता था, अगर हार गए तो मैं अच्छा काफी बार स्कूल से छुट्टी भी लिया है क्योंकि मैं मुंह दे मैं मेरा मुंह दिखा नहीं पाता था। तो हाँ वो सब होने के बाद जब भी वो गया मैं 25 साल में, तो काफी काफी अच्छा लगा वेस्ट इंडीज टूर। और उसके बाद तो ऑस्ट्रेलिया में आया 2014 में पहली बार, जब भी फिलिप ह्यूज अनफॉर्चुनेटली गुजर गया था, तो वो टूर मैंने किया था। वो एट दैट पॉइंट मेरा सबसे लंबा टूर था, बिकॉज मैं पूरा 3 महीना यहाँ पे था मेरे ख्याल से, या 2.5 महीना था यहाँ पे। फिल यूज की बात की तो आई शेयर अ कनेक्शन विद हिम, ओ या उसके कोच थे नील डिकोस्टा। हाँ, आई वर्क विद हिम इन नागपुर फॉर मंथ और सो। इन नागपुर में जो क्रिकेट एकेडमी जो नया बना था, नए पुराने स्टेडियम में ऑफकोर्स, कृति वर्ग नाम बना, सो आई यूज टू आई मीन आई वर्क अंडर हिम फॉर मंथ और सो। ओह नाइस, या, ओह दैट्स वेरी गुड, या ऑफ कोर्स यार। नागपुर, यार नागपुर मेरे लिए बहुत स्पेशल जगह है यार। मैं इनिशियली, मेरा बहुत सारा लोकल मतलब इंटरनेशनल मैचेस इन इंडिया मैंने नागपुर में कवर किया, मुझे याद है, इवन डोमेस्टिक क्रिकेट। एक टाइम पे तो नागपुर के जर्नलिस्ट जो थे यू नो बहुत, आई मीन इट्स सो, नागपुर बोलते हैं मुझे आजकल रुचिर मिश्रा का याद आता है, इतने अच्छे आदमी थे। इतना अनफॉर्चुनेट है कि वो इतने कम उम्र में, यू नो इट्स वेरी सैड, बट आई एम सो ग्लैड पीपल हैव रैलीड अराउंड हिम। बट सो सबके सब सभी उधर जर्नलिस्ट जो है इतने लाइक अमेजिंग लोग है, इतना हॉस्पिटैलिटी और इंडिया में कहीं पे भी नहीं मिलता। तो मैं वो शिवानी इंटरनेशनल आई थिंक वो जो होटल है उधर ही सब अच्छा जर्नलिस्ट रुके थे, उधर मैं बहुत बहुत बार रुका हूँ। तो इनिशियल 2008 से लेके 2011 तक मैं हर 4-5 महीने में मैं वहां आता था, कुछ ना कुछ तो नागपुर में। तभी शशांक मनोहर जी भी बीसीसीआई प्रेसिडेंट तो बहुत मैचेस होते थे, तो मैंने बहुत बहुत मैचेस करा था नागपुर में, वो बहुत स्पेशल कनेक्शन है वहां पे। सो दिस वाज इट। सो उसके बाद लाइक धोनी पे आना चाहूंगा मैं। लाइक यू सेड कि ही वॉज नॉट बॉर्न टू बिकम अ क्रिकेटर बट ही बिकेम वन, नॉट अ कैप्टन बट ही बिकेम वन, नॉट अ लीडर बट ही बिकेम वन, बट एन एनिग्मा। सो व्हाट इज द थिंग दैट गॉट टू हिम एंड सिलेक्ट, उसका एक सिलेक्शन प्रोसेस का तो स्टोरी है कि लाइक सचिन ने उसको पुश किया था थोड़ा, फिर देन उसके बाद ही वेंट ऑन टू बिकम द चैंपियन ऑफ T20 एंड उसके बाद आपने तो बुक ही लिखा है उसके ऊपर। तो एक चीज जो मुझे अभी भी मतलब समझ नहीं आती कि बहुत लोगों ने डिस्कस नहीं किया कि ही बिकेम स्लो वाइल हिटिंग एंड एवरीथिंग। एक टेक्निकल चीज मैंने जो देखा उसका, लेकिन मैंने बहुत एक्सपर्ट्स को देखा, किसी ने उस पर ऑब्जर्व नहीं किया। हो सकता है मुझे बहुत गालियाँ पड़े, बहुत लोग आके कमेंट में गालियाँ दे, लेकिन आई विल टेक इट ऑन। उसने अपना बैट का फेस चेंज कर, और वो डोमिनेंट हैंड जो था उसका राइट हैंड था, और उसके बाद वो लेफ्ट हैंड से ज्यादा खेलने लगा। ये हुआ 2015 का जो साउथ अफ्रीका का सीरीज था, इंडिया में आया था, तब उन्होंने उसको, तब उसके पहले जो 2015 का वर्ल्ड कप था 2015 के वर्ल्ड कप में उसको लाइक मोस्ट ऑफ देम वर मतलब ऑफ स्टंप के बाहर ही फेंकते थे, एंड ही मतलब वो कनेक्ट नहीं कर पाता था। तो करेक्ट उसके बाद करेक्ट के सीरीज में ही वर्क, और उसने थोड़ा बैट फेस चेंज कर दिया कि लाइक ऑफ साइड को कवर्स के ऊपर थोड़ा ओपन करते हैं, एंड देन रबाड़ा ने उसको बाउंसर पे बाउंसर मारना चालू कर दिया। लेकिन आई थिंक कि उसका बैट फेस ओपन होने की वजह से ही कुडंट कनेक्ट, उसमें 2-3 बार आउट भी हुआ। तो
तो मुझे ये काफी स्ट्रेंज लगा कि इतने एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने ये चीज नोटिस नहीं की कि ही स्लोड डाउन की, बिकॉज मुझे लगता है इट इज वन ऑफ द रीजन. हाँ, एज बिग वन ऑफ द फैक्टर्स है, लेकिन ये भी एक मेजर फैक्टर है कि वो स्लो डाउन होते क्या ड्यू टू दिस टेक्निक, कि उसका बॉटम हैंड चेंज, मतलब डोमिनेंट हैंड चेंज हो गया. मैं आप जो ये कह रहे हो एकदम ठीक है. मुझे याद है, आप अभी भी गूगल में होगा, 2017 में चैंपियंस ट्रॉफी के टाइम मैंने एक स्टोरी लिखा था. तो उसके पहले जो आईपीएल हुआ था वो तो भी पुणे के साथ था, राइजिंग पुणे सुपर जायंट. तो जो प्रसन्ना अगोरम है जो साउथ अफ्रीका के साथ 10 साल 12 साल उनके परफॉर्मेंस एनालिस्ट थे, जो मेरे खास दोस्त भी है, तो वो एट दैट पॉइंट पुणे के परफॉर्मेंस एनालिस्ट थे. तो उन्होंने एक पूरा उस पे एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट बनाया था धोनी पे, उसको दिखाया और वो बहुत इंप्रेस हो गया और वो बहुत काम करते थे. तो उन्होंने मुझे एक्सप्लेन किया था और मैंने एमएस को भी पूछा था क्या है वो. जो आप कह रहे हो कि उसका वो तो बॉटम हैंडेड बैट्समैन था, उसका शॉट्स देख लो, आप ड्राइव भी वो बॉटम हैंड से करता था, लेकिन वो टॉप हैंड डोमिनेंट क्यों हो गया, इट्स नॉट कॉन्शियसली हो गया. उसका आई थिंक बॉडी भी एज होने लग गया था, उसका जो हिप फ्लेक्शन होता है वो नहीं हो रहा था. तो जो धोनी का, अगर ये वीडियो में है ना तो सामने बता सकता हूँ सौरभ, तो उसका जो वो क्लियरेंस है, जैसे गोल्फ खेलने के टाइम वो जो क्लियर होता है वो नहीं हो रहा था, बिकॉज वो उतना पावर जनरेट नहीं कर पा रहा था. तो एज अ रिजल्ट उसका बैट फेस तो है ही, आप बराबर बोल रहे हो, तो यहाँ से उसका पहला देखो ना, उसके लिए तो हेलीकॉप्टर मार शॉट मार पाता था, उसका बैट स्विंग ऐसे आता था, उसका क्या हो गया वहां से आने लग गया, तो लाइक हसी मामला टाइप सॉर्ट ऑफ आने लग गया. तो वहां से आएगा तो आप करके देखिए विदाउट अ बैट ऑल्सो, आपका बॉटम हैंड वो लाइक इनटू प्ले राइट. आएगा नहीं, क्योंकि आपका हिप क्लियर ही नहीं हो रहा है, तो आपका वो टॉप हैंड से ही आएगा, उसके लिए वो पावर जनरेट नहीं कर पा रहा था. और अगर आप नोटिस करोगे तो इनिशियली वो वाइड लॉन्ग ऑन पे उसका काफी सक्सेस था, इवन द फेमस नुवन कुलसेकरा वर्ल्ड कप फाइनल, उसका ज्यादा आप मिड विकेट और काफी स्क्वायर होने लग गया उसका हिटिंग. वो मुझे अच्छे से याद है, एक कौन सा साल था वो, 2017 में इनिशियली बिफोर द आईपीएल इंग्लैंड का एक सीरीज हुआ था, आपको याद होगा जब भी केदार जाधव ने 100 मारा था पुणे में हाँ और हाँ इंडिया राइट जीता. राइट या उसके पहले, सीरीज के पहले, ब्रेबोन स्टेडियम में एक इंडिया ए इंग्लैंड ए का इंडिया ए वर्सेस इंग्लैंड का मैच हुआ था, जिसमें एमएस खेला था इंडिया ए के लिए, वन ऑफ द फ्यू टाइम्स उसने इंडिया ए के लिए खेला आफ्टर बिकमिंग कैप्टन. और उसमें बहुत नोटिसेबल था कि वो स्क्वायर लेग में बहुत मारने लग गया, जो वो वेरी रेयरली करता था, सब लोग ऑफकोर्स शॉर्ट ऑफ लेंथ डालने लग गए उसको, लेकिन वो स्क्वायर लेग पे मारने लग गया था. एंड मैं बहुत क्यूरियस था, मैं श्रीराम वीरा जो मेरा एक्स कलीग था, कि क्या इधर वो जनरली मारते नहीं है. फिर एज इट टर्न आउट 2 महीने लेटर लाइक वो आईपीएल में था और प्रसन्ना उसके साथ ये सब काम कर रहा था, और या तो फॉर अ ब्रीफ वाइल उसके बाद ठीक होने लगा, बट आई थिंक उसका बॉडी जस्ट इज इन द सेम एनी मोर, एंड नॉट जस्ट नाउ 2017 से. तो वो जो पावर उसका था लोअर बॉडी में जो जनरेट कर पाता था वो जस्ट नहीं कर पाता. तो एज यू करेक्टली नोटेड, उसका टॉप हैंड ज्यादा डोमिनेंट हो जाता है और उसका बैट फेस जो पहला ऐसा जो फ्री स्विंग था वो सो कर नहीं पाता वो. ये था. तो इसके बाद एक बीइंग ए जर्नलिस्ट, तब तो नहीं लिख रहे थे आप बुक, 2019 के वर्ल्ड कप में आप कैरेवन में घूम रहे थे एंड देन यू रियलाइज कि यार ये बंदा सेमीफाइनल में 7वें नंबर पे आ रहा है. सो डू यू, मतलब कैसे डाइजेस्ट हुआ आपको ये? मैं एक्चुअली वो मैच में रेडियो कमेंट्री दे रहा था, वो पूरा वो वर्ल्ड कप में हाफ वे से मैं रेडियो एसएन करके जो उधर कमेंट्री आई का रेडियो स्टेशन स्पोर्ट्स स्टेशन है, उसके लिए ये टेस्ट सीरीज में भी मैंने कमेंट्री दिया, तो वो पहले बार उनके लिए मैं कमेंट्री दे रहा था. तो इट वॉज अ वेरी फन मैच टू कॉमेंटेट, बिकॉज बहुत कुछ हो रहा था, 2 डे मैच भी था. तो आई थिंक इट हैड अ लॉट टू डू विद द फैक्ट दैट उसका वो उसका खुद पे वो लेवल ऑफ, एटलीस्ट ये मेरा ओपिनियन है, जो उसका वो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस था उसका हिटिंग में, कि यार मैं आई टेक ऑन एनी वन एंड आई डू इट, वो थोड़ा कम होने लग गया था. एंड यू कुड सी दैट इंडियन टीम में भी दे जस्ट वॉन्टेड टू डिले दैट डिले डिले धोनी इन टू द थिंग, बट वो जो टारगेट था 240 था मेरे ख्याल से, मुझे याद नहीं, और उससे भी कम था. 22, 22, 30 ऐसा कुछ था. एग्जैक्टली, वो उसका रेंज में था. एंड मेरा ये मानना है आज तक कि वो लाइक इट वॉज अ क्लासिक एम एस धोनी मैच. लाइक आप बॉलिंग चेंजेस भी देखो, उसको पता, उसके दिमाग में एक ही नाम था, जिमी नेशम. उसको पता था जिमी नेशम लास्ट ओवर डालेगा,
और उसको जिमी नेशम को वो मार देगा, उसका वो प्लानिंग था. आई थिंक इट वॉज जस्ट लाइक यू नो मार्टिन गप्टिल अच्छा फील्डर है, डायरेक्टेड मारता है. इट जस्ट सो हैपेंड दैट वो बिकॉज मैं मुझे याद है थोड़े इंडियन कलीग्स के साथ मैं ज्यादा इंडियन जर्नलिस्ट को मिलने पाया वो टूर में, क्योंकि मैं ऑस्ट्रेलिया कवर कर रहा था और जैसे आप बोले मैं वो कैरावैन में था, कैंपरवैन में. बट मुझे याद है मैं बैठ के उनको एटलीस्ट बंच ऑफ अस क्रिक बज वालों को मैं बोल रहा, देखो अभी वो हार्दिक को बोल रहा है अभी नए हार्दिक अभी नए हार्दिक को. एंड इट वॉज रियली गोइंग टू प्लान मेरे ख्याल से. इट्स जस्ट दैट वो डायरेक्ट हिट लग गया और उसको इनफैक्ट वो बॉल में उसका ऑलमोस्ट उंगली टूट गया. रिमेंबर so I think that also had little impact but on I'm guessing but yeah it just that direct hit just ruined everything. Otherwise it would be like jaisa what 2011 world cup final mein bana jata tha, the master stroke you saw kitna number 5 pe aaya. Similarly I think uska number 7 pe aana would have been considered a master stroke. It just so happened ki Martin Guptill ka us din throw lag gaya, uske baad wo khud bhi run out ho gaya. To मांजरेकर सर को सो आई थॉट कि अगर जिता के जाता तो बैट लेके चला जाता तो और ज्यादा मजा आता. देखो यार देख आई नो संजय मांजरेकर को बहुत गाली मिलता है वो, बट ये आई थिंक देखो वो उसका ओपिनियन है. इंडिया में एग्जैक्टली इंडिया में एक प्रॉब्लम हो जाता है इवन एज अ जर्नलिस्ट और जो भी अभी उसको एक पोजीशन दिया है बिकॉज वो कोई है राइट. वो उसका उसने बहुत क्रिकेट खेला है, उसने 20 साल 25 साल कॉमेंट्री दिया है. तो ऐसा नहीं है कि कल का व्हाटएवर राजा व्हाटएवर इट्स कॉल्ड राइट, इट्स नॉट लाइक अभी कोई आया नया है, नहीं है वो. तो उसको जब भी आपने पोजीशन दिया है कि हाँ आप कमेंटेटर आप ओपिनियन दे सकते हो, फिर आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि आपको जो सुनना है वो ही. मैं ये प्लेयर के इससे नहीं बोलता हूँ, रविंद्र जडेजा को अगर गुस्सा आया उसके कमेंट में वो मैं मानता हूँ. लाइक इट्स लाइक आपने अगर मेरे बारे में कुछ बोला और मुझे खराब लगा या मुझे गुस्सा आया वो मैं मान समझ सकता हूँ. लेकिन जो दुनिया में सब ने उसको संजय मांजरेकर को ये विलन बना दिया है like वो मैं मानता हूँ. फिर पॉइंट क्या है राइट, अगर सबको हमें प्लेयर सब प्लेयर अच्छा ही है ये ऐसा ही है तो फिर कमेंट्री का पॉइंट ही नहीं है ना. अभी आप ही सोच लो ना, अभी अगर हम दोनों कमेंट्री दे रहे हैं, आपने मुझे सवाल पूछा आपको क्या लगता है ये यू नो सचिन तेंदुलकर सबसे महान खिलाड़ी है, मैंने बोल दिया हाँ, तो उसके आगे हम जाएंगे किधर राइट. लाइक मैंने भी बोला हाँ महान है. तो अच्छा है अगर आपके पास कोई है जो ओपिनियन दे रहा है जो थोड़ा हटके है. एंड एक चीज मांजरेकर का मानना पड़ेगा कि उसके बाद उसने आके इमीडिएटली एक्सेप्ट किया राइट, लाइक हाँ मैंने उसको बिट्स एंड पीसेस बोला और व्हाटएवर राइट. सो आई थिंक थोड़ा इतना सेंसिटिव हमें होने का जरूरत नहीं है. अगेन अगर उसने अश्विन के बारे में कुछ बोला और अश्विन को कुछ खराब लगा तो कम्प्लीटली जस्टिफाइड है. बट उसका मतलब ये जो हमारा वो है ना टू पाइल ऑन समवन जो एक एटीट्यूड है वो मुझे स्पेशली बिकॉज विदेश में आप शेन आई मीन शेन वॉन तो बहुत महान खिलाड़ी आई अंडरस्टैंड. और शेन वॉन को छोड़ो बहुत माइकल वॉन फॉर एग्जाम्पल वो भी उसने आई मीन क्रिकेटिंग वाइज उसने बहुत कुछ ज्यादा किया मांजरेकर से. आप आर्ग्यू कर सकते हो बट आई नेवर कंपेयर टू पीपल फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज बिकॉज सर्कमस्टांसेस अलग होता है. तो वो जब भी कुछ उसका ओपिनियन देता है तो यू नो लोग ऐसा नहीं कि दे ऑल पाइल ऑन हिम. लाइक उसका ओपिनियन है लाइक वैसे अभी मेरा भी ओपिनियन होगा आपका भी ओपिनियन होगा. तो अगर आप बोलते हो कि हाँ मेरा ओपिनियन लोगों को सुनना चाहिए तो आपको भी दूसरे का ओपिनियन सुनना चाहिए है कि नहीं. सो इट्स जस्ट या बट इट वुड हैव बीन गुड अगर जडेजा वो मैच जीता देता, मुझे तो ऐसा लग रहा था. लेकिन इट जस्ट क्या बोले यार आई मीन इट जस्ट वाजंट मेंट टू बी. इट वाज मेंट टू बी इंग्लैंड वर्ल्ड कप यार, कुछ भी देख लो ना. आई थिंक वो लोग डिजर्व भी किया जीतने को. मैंने एक पीस भी लिखा था, उन्होंने वनडे क्रिकेट मेरे बुक में अलाइव रखा वो पीरियड में. और देखो अभी मेरा भी पीस है एक, मैंने भी लिखा था कि मैंने तो सेमीफाइनल के भी चांसेस नहीं दिए थे क्योंकि वो जब कंडीशंस थे वो नंबर 4 एंड एवरीथिंग तो उसके बाद वैसा चला कि चलो सेमीफाइनल तो पहुंच गई. सो उसके बाद ये कहते हैं कि वेलकम टू द गैबा. So you are there to मतलब हाँ चलो आप नहीं जा पाए कोविड के कारण एंड एवरीथिंग, बट टू विटनेस दैट गैबा. आई मीन
literally, I mean, most of us on Twitter were feeling like everyone was sitting with you and Melinda, and then discussing everything after each session, each drinks break, whether कुछ भी किसी ने 50, 100, जो भी 100 तो बहुत कम लोगों ने मारा, लेकिन विकेट भी जा रहा था तो everybody was like चलो एक WhatsApp ग्रुप टाइप का बन जाएंगे, everybody was discussing, and then उसके बाद आपका गुड बैड रिडिकुलस ने तो बिल्कुल एवरीथिंग, एंड देन यू बिकम सलमान खान. नहीं नहीं यार, मैं सलमान खान कभी नहीं बन सकता हूँ, नहीं बट बिकॉज आपके वजह से कितने यूट्यूब का कंटेंट आ रहा है पता है कि नहीं, कितना काम मिल रहा है आपको. अच्छी बात है यार, एटलीस्ट लाइक यू नो बहुत लोग को नहीं. अगेन लाइक वो जो नेक्स्ट का मेरा जो बात होता है कि यार मैं कुछ मैंने कुछ अलग कुछ इन्वेंट ऐसे कुछ मैंने इन्वेंट नहीं किया है. मैं जैसे आपको पहले बोल रहा था, जब भी मैं MDFA डिवीजन 5 फुटबॉल सेंट जेवियर्स ग्राउंड जो है लोअर परेल में, नॉट लोअर परेल सॉरी परेल में, उधर मैं कवर कर रहा था, तो तभी भी मैं यही करता था जो अभी कर रहा हूँ यार, वो ही करता था मैं. तो वहाँ फुटबॉल में नेट्स नहीं होते लेकिन ट्रेनिंग सेशन होते हैं, तो मैं बहुत बार जाके ट्रेनिंग सेशन देखता था. आई लीग में जब भी होता था, मुझे याद है मेरा घर से मैं बोरीवली तक गाड़ी चला के जाता था, और फिर बोरीवली से मैं नरीमन पॉइंट जाता था. मुझे और ये तभी ये ना सीलिंग था ना वो कुछ बड़ा फैंसी रोड नहीं था 2008 में, तो मुझे ये सब करने में 3 घंटा लगता, जस्ट बिकॉज मुझे वो अगर 15-20 मिनट मैंने प्रैक्टिस देख लिया और मुझे एक लाइन भी एक्स्ट्रा मिला कि ये के अजय एंड जो कैप्टन था महिंद्रा यूनाइटेड का, उसने ऐसा कुछ तो किया ट्रेनिंग पे, मुझे ऐसा लगता था कि वो एक मैं एड ऑन वैल्यू दे रहा हूँ मेरा रीडर को और कुछ नहीं, तो वही मैं अभी कंटिन्यू कर रहा हूँ. हाँ मैं कभी ट्विटर में ज्यादा, आप अभी भी देखोगे तो मैं बहुत रिलक्टेंट ट्विटर हूँ, मैं अभी भी कुत्ते का फोटो और वो मैंने जो खाना बनाया वो सब मैं प्रेफर करता हूँ. मैं इतना मैं देखता हूँ ट्विटर में इतना सारा लोग है, बहुत सीरियस है एक्चुअली, मेरे से 10,000 गुना ज्यादा सीरियस लोग है क्रिकेट में, और क्रिकेट सीरियस लोग है. मैं उतना क्रिकेट सीरियस, मैं सब क्रिकेट नहीं देखता हूँ, मैंने आज तक मेरा कन्फेशन है मैं 2 स्क्रीन में कभी क्रिकेट विकेट दे देता हूँ. मुझे देखना है, काम है तो मैं देखता हूँ, या बहुत इंटरेस्ट से मैं कभी कभी देखता हूँ. मेरा ऐसा नहीं है कि देखना ही है, लेकिन जो सब आजकल मैं देखता हूँ, एक आईपैड में मैच देख रहा है, एक टीवी में देख रहा है, मेरा कॉन्सेंट्रेशन लेवल उतना नहीं है. मैं ऐसा अगर करूंगा तो मेरा मैं अगर काम कर रहा हूँ तो मैं गाना भी नहीं सुन सकता हूँ. मैं बहुत जेलस फील करता हूँ लोग से जो श्रीराम वीरा जो है वो गाना सुन के लिखते हैं, मुझे हमेशा लगता है यार मुझे भी कूल बन के गाना सुन के लिखना, मेरे से नहीं होता है, मेरा डिस्ट्रैक्शन लेवल्स बहुत हाई है. तो बट हैविंग सेड दैट, मुझे ऐसा लगा कि नॉट सलमान खान बनने के लिए, मुझे ऐसा लगा कि अभी मैं हूँ तो मैं और क्लियरली लोग कोई नहीं है, उनको चाहिए, उनको पता करना है क्या है, तो मैं ज्यादा करने लगा, ज्यादा बताने लगा कि क्या हो रहा है व्हाटएवर. एंड हाफ द टाइम जो भी मैं ट्वीट करता हूँ इट्स बेसिकली मैं वही चीज ट्वीट करूंगा जो मेरा काम में मैं यूज नहीं करूंगा. ये मैं बहुत सारा जर्नलिस्ट को बोलता हूँ, तुम्हारा रेस्पॉन्सिबिलिटी है तुम्हारा वेबसाइट, तुम्हारा न्यूज़पेपर, तुम्हारा टीवी चैनल, वो लोग आपको पैसा दे रहे हैं, ट्विटर आपको पैसे नहीं देते. तो अगर मैं नेट्स में भी मैं कुछ देखूंगा, अगर आपने देखा कि भरत ने नेट्स में कुछ डाला है, वो वही होगा जो मेरा कॉपी में काम नहीं आएगा, क्योंकि अगर मैं वो करने लगा तो आई एम बीइंग डिसऑनेस्ट टू माय एम्प्लॉयर जो मुझे पैसा दे रहा है. तो वो भी यू हैव टू कीप इन माइंड. तो हाँ आई मीन या इट बिकेम अ थिंग कि हाँ मतलब और मुझे बहुत लाइक बहुत अच्छा लगता है अभी भी जब भी लोग बोलते हैं कि आपकी वजह से हमें ऐसा लगा कि हम उधर थे, तो वो मुझे ऑफ कोर्स इट्स अ ग्रेट फीलिंग, बट इट आई डिडंट डू इट आउट ऑफ एनी ऐसा ये मुझे स्टार बनना है या मुझे नहीं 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 मैं आपकी बात नहीं कर रहा, आई जस्ट मजा कर रहे हो, लेकिन इट वाज जस्ट एंड मेलिंडा और मैं तो बहुत पुराने दोस्त है, तो वो टाइम पे उसको भी कुछ करना था, तो उसने डिसाइड किया कि हमने डिस्कस किया, हमने डिसाइड किया कि उसको यूट्यूब चैनल उसका शुरू करके उसमें कुछ करना है. तो इनिशियली उसने सब एडम गिलक्रिस्ट उनको सब ट्राई किया, ऑफ कोर्स मेरे कंपैरिजन में तो वो लोग कोई है नहीं, मजाक कर रहा हूँ बेसिकली, और कोई उसको मिला नहीं जो हमेशा हाँ बोलने वाला था. तो मेरे साथ वो रेगुलरली करने लगी और हमारा अच्छा केमिस्ट्री था ऑन एयर, सो हम अभी भी कर रहे हैं. आई होप ये सुने तो उसको पता चले कि क्या. उसको तो मैं ये बोलता हूँ हमेशा. सो या तो हाँ यार, तो गैबा तो लाइक वो तो इतना यूनिक सीरीज, एक्चुअली आप ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल देखने के बाद
मुझे और भी लगा कि कितना अजीब सीरीज था वो. लाइक यू नो, अभी इवन मुझे लगा कि इंडिया कुछ तो करके मैच जीतेगा. मैं हमेशा प्रेडिक्ट करते गया 22 रन से मैच जीतेंगे, लेकिन ये मैच देखने के बाद आपको समझ जाता है कि वो इतना अजीब सीरीज था. लाइक कि आप जो नहीं सोच, लाइक ऐसा हो, लाइक चांसेस ही नहीं था होने का, वैसा सब चीज हो रहा था. तो इट वाज जस्ट क्रेजी. लाइक सो आई थिंक ये मैच के बाद और इवन इंडिया इंग्लैंड सीरीज के बाद आपको भी मुझे ऐसा लगने लगा है कि वो अलग ही था. लाइक तभी मैंने बोला, मैं कमेंट्री दे रहा था सिडनी से, कमेंट्री दे रहा था रेडियो में, इवन दो मैं ब्रिस्बेन नहीं जा पाया लास्ट में. बट मुझे याद है लास्ट में उन्होंने मुझे, यू नो जैसा होता है ना, इंडिया जीतने से लग गया था, मुझे उन्होंने बोला कि आप यू लीड द वे, यू बी द वॉइस ऑन एयर. तो मैंने बोला इट दिस इज द ग्रेटेस्ट डे इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन क्रिकेट, आई थिंक इट्स वन ऑफ द ग्रेटेस्ट डेज इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया. एंड बहुत लोग ने, नाम नहीं लूंगा, एक्स क्रिकेटर ने मुझे बोला कि ऐसे कैसे तू बोल सकता है कि, लाइक यू नो आई डोंट थिंक नॉट द ग्रेटेस्ट विन, इट्स अ ग्रेट विन. लाइक या बट मैं आज भी मानता हूँ इट्स जस्ट बिकॉज इतना, इट वॉज जस्ट मतलब इमेजिन नहीं कर सकते लाइफ में ऐसा कुछ होता था. और मैं वो चीज मुझे एटलीस्ट पर्सनली मैं रिलेट करता हूँ. लाइक गोइंग बैक टू, मैं जो आपको बोल रहा था, मैं मेरा लाइफ जहाँ था वहां से जैसा हुआ. एंड मैं ये बोल रहा हूँ कि लोग मुझे जानते हैं वो सब कुछ नहीं है, इट्स जस्ट दैट हाँ, लाइक यू नो इट्स कभी कभी मिरेकल्स हो जाता है. तो वो डेफिनेटली एक मिरेकल था. एंड उसको आप नोबडी कैन टेक अवे फ्रॉम दैट मैच. ये तो सही बात है. एंड देन कमिंग बैक टू दिस फाइनल, लगा था कि होगा कुछ होगा कुछ होगा कुछ, लेकिन न्यूजीलैंड वाज मतलब मेंट टू विन. उनका भी एक अटका हुआ था 2015 से, फिर 19, देन ऐसा लगा कि वो 2019 में तो लिटरली आई थॉट कि देवर बिट्रेड, पता नहीं क्यों, बट एवरीबडी फेल्ट इट कि देवर बिट्रेड. बट जितना खुशी इधर हार की नहीं हुआ, लेकिन ठीक है कि दे गॉट इट. और हम लोग के साथ ऐसा क्या हो रहा है कि हम लोग सेमीफाइनल क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं, हम लोग फाइनल्स नहीं क्रॉस कर पा रहे हैं. सो व्हाट इज द थिंग दैट इज गोइंग ऑन विथ विराट्स कैप्टनसी एंड रवि शास्त्री कोचिंग? यार आई लुक एट इट वेरी डिफरेंटली टू मोस्ट अदर पीपल जो हमेशा आईसीसी ट्रॉफी. क्रिकेट बहुत अलग स्पोर्ट है यार, इट्स नॉट यू कांट कंपेयर इट विद अदर स्पोर्ट्स व्हेन इट कम्स टू दैट बिट राइट. अगर यू नो यू वेर यू कैन जस्ट फोकस ऑन दैट वन टूर्नामेंट एंड सी क्यों हम वर्ल्ड कप नहीं जीत रहे हैं, बिकॉज इट्स नॉट, अगर आप सेम टीम के साथ सेम कंडीशन में रिपीटेडली हार रहे हो फिर आप बोल सकते हो कि हाँ इसमें कुछ, आप यू कैन पिक आउट समथिंग राइट. लाइक फॉर एग्जाम्पल आप बोल सकते हो कि इतना साल इंडिया ऑस्ट्रेलिया में क्यों नहीं जीता. लाइक आप उसमें बिकॉज यू हैव यू आर कंपेयरिंग दिस एप्पल्स विद एप्पल्स राइट. इसमें अभी आप अगर बोल रहे हो कि बॉम्बे में उन्होंने ओके तभी तो धोनी कैप्टन था, चलो लाइक यू नो चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल में वो लोग पाकिस्तान से कैसे हारे, और फिर यू नो मैनचेस्टर में वो लोग न्यूजीलैंड से कैसे हारे, और अभी साउथहैम्पटन में न्यूजीलैंड से कैसे हारे. इसमें कुछ ऐसा कुछ कनेक्शन नहीं है, आई डोंट थिंक इनमें कुछ ऐसा मेंटल ब्लॉक है जो काफी बार बोला जाता है. अभी साउथ अफ्रीका के साथ देखो लोग बोलते हैं चोकर्स है वो वर्ड, बहुत टाइम से मैंने सुना नहीं, अच्छा हुआ अच्छा है. बट आप अगर देखो हर अलग अलग तरीके से वो लोग हारे हैं फॉर डिफरेंट रीजन, बट एटलीस्ट एक कॉमन थ्रेड है कि जीतने वाला मैच वो लोग हार गए. इंडिया हैज जस्ट बिन, आप लास्ट थी ये जो तीन विराट के अंदर जो तीन आईसीसी टूर्नामेंट में, देव जस्ट बीन आउटप्लेड यार, देव जस्ट कम अप अगेंस्ट अ टीम हु बीन दैट गुड. लाइक मैं कवर किया था वो चैंपियंस ट्रॉफी, एक्चुअली अभी मैंने ये मैच तो मैं था नहीं वहां पे, बट तो 2017 में भी मैं इंग्लैंड में था ओवल में जब पाकिस्तान जीता था. ओ मतलब फखर जमान जस्ट प्लेड वन ऑफ दोस इनिंग्स यार. एंड लाइक यू नो आप सोचो ना, विराट कोहली एक बार आउट होता है नो बॉल पे, उसके बाद रेयरली ऐसा होता है कि 100 नहीं मारता है, तो गेट आउट लिटरली व्हाट नेक्स्ट बॉल और टू बॉल्स लेटर वो जो भी था सेम ओवर, वो सब होता नहीं है. आई थिंक इट्स जस्ट अ थिंग यार. आई थिंक जैसा आप न्यूजीलैंड के बारे में बोल रहे हो, तो आई डोंट थिंक इट्स अ रोड ब्लॉक, यू नो मेंटल ब्लॉक था उनके साथ. अभी अगर वो ओवर थ्रो मार रहा है मार्टिन गप्टिल, अगर बेन स्टोक्स के बैट पे लग के जा रहा है, यू कांट कॉल देम चोकर्स और एनीथिंग राइट. अभी वो है तो है, 2015 में इतना अच्छा क्रिकेट खेले थे. It's just that Brendan McCullum जल्दी out हो गया and you know Australia had a better team, वो लोग जीत गया. So I don't think इससे आप किसी का captaincy के बारे में, हाँ आप बोल सकते हो अगर like the team gets knocked out early, knockout में आके हारने के बाद
I don't think there's much you can, like, you know, the fact that he has taken, and I'm not defending Virat, I'm just saying anyone for that matter, like New Zealand ka bhi dekh lo, the fact that log final pahunche hain, the fact that log do teen alag format mein log sort of final pahunche hain, which tells you that ha, it's a good team, like, you know. इसीलिए मेरा यही पॉइंट था जब ये मैच होने के बाद कि आई स्टिल थिंक इंडिया इज जॉइंट नंबर वन बेस्ट टेस्ट टीम इन द वर्ल्ड राइट एंड आई से दैट ओनली बिकॉज़ अभी न्यूजीलैंड इंग्लैंड जाके जीता है राइट जैसा इंडिया ऑस्ट्रेलिया जाके जीता बट इट्स जस्ट दैट दे डोंट हैव एन आईसीसी टाइटल टू शो फॉर दे लॉस्ट एन आईसीसी टाइटल दे डिड नॉट और लॉस्ट द चांस टू विन वन दे डिड नॉट लूज देयर टैग एज बीइंग द बेस्ट टेस्ट टीम तो आप जिस फील्ड में हो बीइंग अ जर्नलिस्ट तो एक बंदे ने स्टैंडर्ड सेट करके रखा है तो सब वैसे ही एक्सपेक्ट करते हैं कि आप भी वैसा ही लिखो बोलो उस बंदे का नाम है हर्षा भोगले श्री हर्षा भोगले अभी आप अगर हर्षा को बोलोगे कि भरत उसके जैसे बात करता है तो वो बहुत नाखुश हो जाएगा नहीं नहीं मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ है मैं नहीं मानता मैं बहुत लाइक हर्षा मुझे बहुत पसंद है आई एम वेरी I'm thankful to call him a friend and like he's a very sweet guy but I don't see wo I think he's a torch bearer he like really and what he did I don't think anyone can do because the industry has changed agar abhi aapko india mein especially commentary karna hai to agar aap ex player nahi ho to I don't think aapka chance hai forget about it it's not possible aap us to level mein cricket abhi dekh lijiye na aap न्यूज चैनल देख लीजिए या स्टार स्पोर्ट्स देख लीजिए अलग अलग लैंग्वेज में है आप बताइए कितना लोग है जो नॉन एक्स क्रिकेटर लोग है इट्स जस्ट बट ही वाज जस्ट सो गुड एंड लाइक यहाँ पे तो आई रिमेम्बर यार मैं पहली बार रेडियो में मुझे इंटरव्यू किया 2014 में एबीसी में तो आई वॉज नॉट इंट्रोड्यूस एज भरत फ्रॉम इंडिया आई वॉज इंट्रोड्यूस एज भरत फ्रॉम द लैंड ऑफ हर्षवर्धन तो आप सोचो उतना बड़ा है उसका नाम यहाँ पे उनका नाम यहाँ पे तो whether it's in writing or whether it's in talking mera advice hai be yourself main bahut log ko it's interesting you bring that up maine bahut log ke sath commentary kiya hai jo maine dekha hai ki jo wo mic ke samne aane ke pehle wo log alag rehte hain wo mic pakadte wo log almost aur kisi ke jaise banne dekhte hain subconsciously wo log bante hain mujhe pata nahi mera aap agar commentary या कोई भी शो में मैं जैसा मैं हमेशा ऐसे ही बात करता हूँ लाइक वो मेरा हाथ हिलेगा और मैं जो भी बोल जो मेरा मन में आता है मैं बोलता हूँ तो मुझे नहीं लगता ऐसा किसी को एंड इवन द सेम विद राइटिंग बहुत लोग ऐसे बोलते हैं कि ऐसा लिखता है वो ऐसा लिखता है इसके लिए से एम करना चाहिए आप कर ही नहीं सकते क्योंकि तो मेरा मानना है कि राइटिंग क्या है एक कहानी बोलने का तरीका है राइट स्टोरी टेलिंग जैसे आप अगर आपको भी आप और मैं एक सेम मूवी देखेंगे The chances are near close to zero कि अभी मूवी देखने के बाद हम बाहर गए और आप जिस तरीके से वो मूवी आपके दोस्त को डिस्क्राइब करते हैं और मैं जैसे करता हूँ वो सेम होने का चांस है नहीं अभी बेसिक लेवल में हमारा अलग है स्टोरी टेलिंग के लिए एंड इट्स द सेम विद एनीवन चांसेस बहुत अलग है आई वुड से फाइंड योर स्टाइल सीख योर स्टाइल और किसकी जैसे लिखने देखोगे तो एटलीस्ट यार मेरा तो मेरा मैं मेरा टैलेंट बहुत कम है मैं नहीं लिख सकता हूँ और मैं हर्षा भोगले की तरह बोल ही नहीं सकता हूँ उनके जैसे मैं भी कर सकता हूँ लेकिन मैं भी नहीं करूँगा तो मेरे लास्ट दो क्वेश्चन सर भाई कि एक है कि प्रेडिक्शन कि इंग्लैंड और इंडिया का क्या होगा मतलब हम हाई एंड लो तो पता ही है कि मतलब एक बार हाई जाते हैं हम लोग तो उसके बाद लो तो होपफुली एक लो चला गया है तो लेट्स सी कि एक हाई हो देखो इससे हमेशा हम लोग बोलते हैं इंडिया एक्चुअली जब इंग्लैंड जाता है इससे बेटर चांस नहीं मिलेगा उनको इंग्लैंड में सीरीज जीतने का बट जस्ट हैविंग सीन जिस तरीके से इंग्लैंड का बैटिंग था न्यूजीलैंड के साथ आपको लगना चाहिए कि जो इंडिया का बॉलिंग है बिकॉज इवन ये मैच में इंडिया का बॉलिंग यू कुड सी इट वॉज आई थिंक जस्ट अ लिटिल शॉर्ट ऑफ न्यूजीलैंड जस्ट अ लिटिल इट जस्ट आई थिंक बुमराह ने अच्छा बॉलिंग किया लेकिन as he plays more test matches अब बुमराह के बारे में you have to realize वो first class cricket बहुत कम खेला है इसने मतलब test cricket खेलते test cricket के बारे में सीखा है like long form तो जैसा वो एक दो test match साथ में खेलेगा आप देखो he'll start bowling much better and he'll like you know he'll just settle better उसका rhythm better रहेगा तो India का जैसा bowling है it's one drop below New Zealand in terms of the conditions there. I feel they're still almost as good as New Zealand. But I just think that
इंग्लैंड के लिए बहुत मुश्किल होगा. द ओनली थिंग इज ये बार ऑगस्ट सितंबर में होने वाला है, ऑगस्ट में शुरू होने वाला है, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन द टेस्ट सीरीज. एंड ये बार इट्स नॉट जस्ट काउंटी क्रिकेट एंड वन डे टूर्नामेंट एंड टी ट्वेंटी, 100 करके भी कुछ है, राइट? सो आई डोंट नो वो लोग 100 कितना 100 मैचेस टेस्ट में खेल रहे हैं. आई एम श्योर थोड़ा तो खेलेंगे. दो ऑगस्ट सेप्टेम्बर जनरली पिचेस थोड़ा बैठ जाता है, तो जून में हम देखते हैं वैसे इंग्लैंड के पिच एज यू वेल नो नहीं रहेंगे इन ऑगस्ट. It kind of again plays into India's hand. I think jo tarike se Ashwin bowling kar raha tha ye match mein, the one of the best spells I've seen from an Indian spinner in England, jo usne dala when there was nothing in the pitch. So tabhi to there will be something in the pitch in like in August and definitely in late September. So India, I really think, hold all the aces. Yes, Ben Stokes or Josh Butler shayad aa jayenge. But you add Ben Stokes to Alagi, even with Josh Butler in that batting lineup, does it look like really like great England lineup? I'm not sure, yeah. Like with Burns or Sidley and, you know, Joe Root, like, you know, hey, I mean, Joe Root. Top three ka utna, I don't think so ki utna comparison ka apne bowling lineup ko dekhte huye, lekin. Exactly, yeah. So wo Ben Stokes ke aane se बहुत बड़ा फायदा होगा ऑफ कोर्स उनको, बट अगेन वी डोंट नो हाउ मेनी टेस्ट मैचेस एंडरसन और ब्रॉड खेलेंगे, बिकॉज़ यू हैव टू रियलाइज द एशेस हियर, एशेस रेटिनिया है, तो वो अभी उनका फोकस उस पे ही है. तो जोफ्रा आर्चर मुझे नहीं लगता एक भी टेस्ट खेलेगा इंडिया के साथ, दे विल वांट हिम फॉर ऑस्ट्रेलिया. तो वैसे ऑल्सो डिपेंड्स ऑन उनका बॉलिंग अटैक क्या है. आई मीन मे बी यू विल सी द लाइक्स ऑफ क्रिस वोक्स वापस आएगा, आई थिंक ऑली स्टोन का तो खत्म हो गया, मे बी वो ऑली रॉबिन्सन होपफुली उसका जो भी है सॉर्ट आउट हो जाएगा, वो आएगा, वो बहुत अच्छा बॉलर लग रहा था वो टेस्ट मैच में. बट वो बॉलिंग अटैक के साथ इंडिया को हारना चाहिए, आई डोंट थिंक सो. या लाइक यू नो इन द प्रीवियस कपल ऑफ टूर्स आप देखोगे तो एलिस्टर कुक था 2014 में, तो सब लोग थे, ट्रॉट, पीटरसन, बेल सब थे. लास्ट टाइम स्टिल एलिस्टर कुक था, उसका इतना ग्रेट टूर नहीं हुआ बट स्टिल ही वॉज इनफ, जो भी बैटिंग बहुत मुश्किल था वो है. इंडिया का बैटिंग में थोड़ा क्वेश्चन मार्क्स डेफिनेटली है. यू नो ओपनर्स शुभमन गिल को अभी यू नो हम इतना जस्ट 6 months ago he was heralded as a next biggest thing in Indian cricket. अभी 8 टेस्ट मैच खेल चुका है, उसका एवरेज अर्ली 30s में आ गया, he always looks good. But the two ways he got out, मुझे ऐसा लगा कि इंडिया में जो शॉट खेलता है वैसे शॉट खेल के आउट हुआ इंग्लैंड में, तो he of course they should stick with him and he should play all 5 tests. But it will be a good test. It will be a good challenge to see how he comes back from, you know, already uska life mein extreme high ho gaya hai, extreme low to nahi hai, but like, yeah, like I said, average 50 se early 30s mein aa gaya. 8 test match is a decent yardstick. So it will be interesting to watch. Pujara aur Rahane, I mean, it's unfair that log bichara Pujara ke piche pad gaya. I think India, Australia mein jeete Pujara ke wajah se, right? You know, ye bar bhi. वो टाइम लेता है, टाइम ये अगर उसने हेजलवुड और कमिंस को इतना टायर आउट नहीं कर दिया होता तो आई डोंट थिंक ऋषभ पंत वैसे मार पाता उनको जिस तरीके से, इंक्लूडिंग नेथन लायन एज वेल. सो आई थिंक इट विल बी अ गुड सीरीज, बट मोर देन एवर दिस इज इंडियाज बेस्ट चांस, आई वुड से. होप सो एक भूल गया बातों में कि बिलीव इज योर न्यू बुक विद सुरेश रैना, सो उसके बारे में. Sorry, I just forgot. No. I know, it's just it's a different book to the one with MS Dhoni. वो तो मेरा किताब था उनपे. ये सुरेश रैना का किताब है जो मैंने लिखा है. तो it's an interesting book. It's not a very cricket, like with the Dhoni book जो आपने पढ़ा है. It's not so much cricket. Like, you know, it's even more about his life and he wanted it to be a kind of book जो पढ़के लोग सीख सके उसके लाइफ से, राइट? लाइक सो एंड वी हैव ट्राइड टू कीप इट वेरी लाइक रिलेटेबल, कि कोई भी हो बुक उठा लिया, अगर आप क्रिकेटर हो या नॉन क्रिकेटर हो या इंडिया में हो या इंडिया में नहीं हो, आप उससे कुछ पिकअप कर सकते हैं कि लाइक यू नो उसके लाइफ में ये हुआ तो मैं क्या पिकअप कर सकता हूँ. अब जनरली देख लो, अगर आपको एनी काइंड ऑफ सेल्फ हेल्प बुक टाइप चाहिए या आपको किसी के लाइफ से कुछ लाइफ लेसन चाहिए, तो अगर मैं आपको यहाँ बैठ के बोलूँ कि प्रणव आप ये करोगे, आपको ये करोगे तो ये होगा, आप ज्यादा सुनोगे कि आपने, अगर मैंने कंपेयर दैट टू लाइक इफ आई से दैट मैंने ये लाइफ में मैंने ये किया, ये सिचुएशन फेस किया और ऐसे मैंने ओवरकम किया, चांसेस आर कि आप वो ज्यादा सुनोगे. लाइक यू नो यू विल बी मोर प्रोन टू लिसनिंग टू दैट बिट देन लाइक मी टॉकिंग टू यू.
like, you know, or talking at you. Sorry, talking at you doesn't work generally in this concept. Which is something hum maine Suresh Raina ko initially bola tha, and he agreed. And so it's designed in a way ki haan, uska life ke bare mein bahut kuch seekhoge, but more importantly, basic things like to find a partner and like, you know, wo kaise aapko usko kaise treat karna chahiye, wo aap, especially India mein, like, you know, aapke life mein part ban jati hai, aapke family ke part ban jati hai, right? So unka kitna important, like fatherhood kitna important hota hai, kaise aapko different perspective milta hai. And of course ye Tendulkar, Dravid aur Dhoni, unse usne not क्रिकेटिंग वाइज ऐसा नहीं कि उसने किसी ने उसको बोला कि यार ये हम जैसे धोनी का बात कर रहे थे, बैट स्विंग के बारे में कुछ नहीं है इसमें, इट्स मोर अबाउट लाइक लाइफ में क्या सिखाया उनसे. सो या इट्स डूइंग वेल, सो थैंक यू फॉर एवरीवन हु बॉट इट, बट या इट्स गिव इट अ रीड इफ यू लाइक दोस काइंड ऑफ बुक. आई वुड लाइक ऑल द व्यूअर्स हु विल बी वाचिंग दिस, सो प्लीज बाय दैट बुक, इट इज गोइंग टू बी अ ह्यूज इंस्पिरेशन फॉर ऑल ऑफ यू जो कोई भी आप फील्ड में हो, राइट भरत? एब्सोल्युटली, या. तो एक लास्ट क्वेश्चन है, पता नहीं टॉपिक है, बड़ा भी हो सकता है वो, लेकिन कट शॉर्ट में आप जितना उसको ये कर सकते हो उतना करते हो. एक नया बुक आया है माइकल होल्डिंग सर का, कि हाउ वी नील एंड हाउ वी राइज, व्हाई वी नील एंड हाउ वी राइज, सो इट इज अबाउट ऑल अबाउट रेसिज्म. एक शॉर्ट में एक अगर आप बता दो कि रेसिज्म इज, व्हाट इज रेसिज्म एग्जैक्टली, क्योंकि बहुत लोग अपना डेफिनेशन वेरी करते हैं, सिंस यू हैव गॉन थ्रू इनटू लाइक थोड़ा थोड़ा पैचेस, तो क्रिस्प अगर आप बता दो कि व्हाई इट इज सो बैड. एक तो बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम समझे माइकल होल्डिंग का जो बुक है और जो ब्लैक लाइव मैटर है वो क्या है. I don't, a lot of people have jumped on that bandwagon around the world and made it just about any kind of racism. I really believe that, yeah, there is no place for racism in this world. But does not mean that manage racism face care that equals to Black Lives Matter. That is a very, very different issue, which is a much, much greater issue, I feel. Where, like, you know, lives have been lost and wo bahut inspirational hai. It's about Black Lives Matter. Just Michael Holding bolta hai ki, like, you know, it's not about all lives matter. Just because Black Lives Matter, all lives should matter. वैसे नहीं है. Black Lives Matter को अगर आपके पास आपको उसके बारे में ज़्यादा knowledge नहीं है, it's best to not touch it in terms of like, don't make it yours. Like, you know, don't make it about yourself. वो मेरा सबसे बड़ा advice है. बहुत लोग last year, I know, आजकल you know वो kind of fad culture hai duniya mein, social media mein, agar kisi ne kuch bola to I also want to be part. Uske bare mein padho, samjho, but don't make it your issue. Wo mera bahut important hai. Racism itself is like aapko jo neecha dikhata hai yaar, India mein bahut hota hai yaar. Like main mera life se bol sakta hu, main jab bhi paida hua tha, it's a funny hai, but jab main paida hua tha to jab नर्स बच्चे को ले जाती है, यू नो, व्हाटएवर करने के लिए, तो वो जब वापस आई तो मेरे मदर ने पूछा कि जैसे हर मदर पूछते हैं, बच्चा ठीक है क्या? उसने बोला हाँ हाँ हेल्दी है, व्हाटएवर. तो अपेरेंटली एक सेकंड के लिए वो हेसिटेट किया वो नर्स ने, तो लाइक एनी मदर मेरी मम्मी का, लाइक, यू नो, ये हो गया कि क्यों क्यों सब ठीक है ना, क्या हो गया? अपेरेंटली वो नर्स ने बोला कि नहीं मैडम, आप कलर, वेल, आप देख लो, बिकॉज मैं बहुत डार्क पैदा, मेरे फैमिली में कोई इतना डार्क नहीं है. तो इट्स exactly right, like, so hum India mein bahut zyada different kind of racism hota hai, to India mein bhi bahut hai racism. Aapko samajhna bahut important hai ki aapko kya level mein affect karta hai, like, you know, hum mazak mein bol dete hain, kabhi kabhi bol dete hain, lekin uske wajah se aap agar usko leke discriminate kar rahe ho kisi ke against ki aap kale ho to aapko ye nahi kar sakte, aap gore nahi ho to aapko ye nahi milega, wo galat hai. You should always, मोहम्मद सिराज ने जो किया, यू ऑलवेज स्टैंड अप अगेंस्ट इट. ऑफ कोर्स जब भी आप विदेश आते हो तो अलग अलग चीज होता है, जैसे ऑन अ डेली बेसिस, लाइक, यू नो, अगर मैं अभी खाना लेने गया, आई मीन सॉरी फॉर एग्जांपल रेस्टोरेंट में गया और मैं काउंटर में खड़ा हूँ, तो अगर उनके पास उबर ईट्स का बैग है तो पहला मेरे मुझे आके देंगे, उसमें कोई गलत नहीं है. आई मीन द लॉजिक यू कैन आर्ग्यू इज लाइक, बिकॉज बहुत सारे इंडियंस उबर ईट करते हैं, तो but it's a slight form of racism uska, but strong ye bhi hota hai, because it's like any kind of abuse na, like aapko lagta hai even as a victim ki I'll get over it, like I'll overcome it,
बट बहुत बार ऐसा होता है कि यू डोंट ओवरकम इट. एनी फॉर्म ऑफ अब्यूज, रेशियल अब्यूज इज एज बैड एज दैट, बिकॉज आप जस्ट वो मोमेंट को मोमेंट के लिए आप किसी को नीचा नहीं दिखा रहे हो, उनका पूरा लाइफ में आप इम्पैक्ट कर रहे हो. आपके पास कोई भी राइट नहीं है ऐसा किसी के साथ करने का. सो इट शुड बी वाइप्ड आउट. बट ये माइकल होल्डिंग का बुक, लाइक आई सेड, वो आप पढ़ो, आप समझो उनका हिस्ट्री जो उन्होंने, लाइक द ब्लैक लाइव्स दैट हैव बीन इम्पैक्टेड ओवर द इयर्स बाय स्लेवरी एंड सो मेनी अदर थिंग्स, उससे हम प्लीज आप रिलेट मत करो. It's a very different issue. Respect what they're doing and admire the likes of Michael Olding and Thierry Henry and Naomi Osaka and all, because they have experienced it in their lives. Don't make it ki haan mujhe kisi ne kaliya bula liya matlab mera bhi. It's not like that. It's a very different thing, to usko respect karo. Thank you so much, Bharat bhai. Thank you so much for being here. I hope you enjoyed this. Of course, no problem, yeah. No problem at all. Thank you for having me on. And मैंने कभी हिंदी में कभी ये नहीं किया, तो hopefully मेरा हिंदी समझेगा लोग को. मैं बहुत घाटकोपर वाला हिंदी बहुत बात करता हूँ, तो बॉम्बे वाला है. Because मुझे एक स्टेज में मैंने बोला, जब धोनी ने छक्का मारा, मैं बोला अरे यार नहीं, तो छक्का है या छक्का है मुझे पता नहीं. तो it's okay.